वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम यू ऑल इन क्लास 12 इकोनॉमिक्स. सो एज यू ऑलरेडी नो दैट वी हैव कंप्लीटेड होल सिलेबस ऑफ इकोनॉमिक्स दैट इज मैक्रो इकोनॉमिक्स एंड द इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सो फ्रॉम द प्रीवियस फ्यू क्लासेस वी हैव ऑलरेडी रिवाइज द चैप्टर्स आई थिंक टू और फोर टाइम्स अगेन एंड एंड अगेन. बट फ्रॉम द प्रीवियस फ्यू क्लासेस वी हैव started to solve the CBSE sample paper which is issued by the CBSE in 2020. We have already discussed all those questions and after that we have started the CBSE examination paper 2020 which is already came in the batch of the 1920. So we will discuss, we have started this topic, not topic, solution of this paper. So you know very well that is the total number of questions, whichever came in your examination, is total number of questions is 34, and this 34 is divided into 2, that is 17 and the 70, and this 17 question is from section A and this 17 is from section B. And section A is macroeconomics and section B is Indian economic development. Right? So, so total marks is 80, and you have to face the questions of marks 1 mark, 3 marks, 4 marks and the 6 marks. Okay, so total number is 80 and plus 20, it is the 80 marks is of your theory examination. Okay, theory examination, so you have to write all the answers, and the 20 marks is from your practical. So you have already made the file of your economics, so your viva will be done. So the total is equal to 100, right? So you have already know that the 34 question, 17 and 17, because you have already given the exam of the pre-board, which is already pattern, which is also depend on the pattern of the your main examination, okay, board examination. So 17 question is of macro and the 17 question of your Indian economic development. So we have started the solve the questions of your CBSE examination paper 2020. So we have already discussed, I think, question number 1, that is to reduce the credit availability in the economy. So the central bank may, what they will do, they buy the securities in the open market. Next question, 1 mark. Third question is, which of the following is not a factor payment? Next one is, in case of underemployment equilibrium. Question number 6 is the state the whether the following statement is a true or false. So statement is given that the all the financial institutions are the banking institutions. So you know very well, all the financial institutions are not the banking institution, because to be a banking institution, so all the financial institutions should follow the two main functions, that is accepting the deposit and advancing the loan. But some financial institution do the accepting deposit and some financial institution advancing the loan. So all the, so this statement is false. All the financial institutions are not the banking institution, right? So this one is your question number 6. Next question that we have discussed, that is combined factor income, which can't be separated into various factor payment components known as, so this one is called as the mixed income of the self-employed. Next question we have already discussed, question number 8 is, it is of your 1 mark each. So if MPS is given 0.25 and change in investment is given rupees 250 crore. So you have to calculate change in income.
So you know very well that k equal to 1 upon MPS. So from this you will calculate the value of k, and then k equal to delta y upon delta I. So you put the value of delta I from there, and you know from there that is 1 upon 0.25, it will equal to 4. So you will put the value of 4 here, and delta y upon delta I is 250. So delta y equal to rupees 1000 crore. Right? We have already discussed this question in the previous class. Next one is, that is, define the term public goods. So those goods which possesses a non-rivalrous from the consumption and the non-excludability, means आप किसी को भी exclude नहीं कर सकते हो वो commodity को use करने के लिए. For example, roads हो गए, bridge हो गए. ऐसा तो है नहीं कि bridge बनाए आप उस किसी individual को public को मना कर दो, नहीं नहीं, आप उस पर नहीं जा सकते हो, नहीं, क्योंकि वो public goods है. It is done by the, all the expenditure is done by the government. तो सबकी क्या है, सबके लिए वो use करने के लिए. All are रिस्पॉन्सिबल, सब उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, एज वेल एज सबकी वो अथॉरिटी है, सब उसको यूज करते हैं. प्राइवेट गुड्स क्या होते हैं, जिसमें कोई भी आप एक्सक्लूजन कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल, मेरा मोबाइल फोन है, मैं किसी को भी मना कर दूंगी, नहीं, आप मेरा फोन नहीं छू सकते. दैट मीन्स दीज ऑल आर दी प्राइवेट गुड्स. नेक्स्ट क्वेश्चन डैट वी हैव डिस्कस, दैट इज नेट डोमेस्टिक फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन प्लस चेंज इन स्टॉक. सो वॉट विल कम, I think we have discussed in the previous class, no? Net domestic fixed capital formation plus net plus change in stock is equal to the NDCF, that is net domestic capital formation. So next one is, the question is given in the or, when the nominal GDP is given, nominal GDP. Is GDP is rupees 840 crore. Price index is given is 120. So you have to calculate real GDP. So you know very well the formula is, that is price index is equal to nominal GDP upon real GDP into 100. So you know the value of the price index 120, nominal GDP is 840, 100 is already known, you know very well, and you have to calculate here from the you have to calculate the real GDP. So you can calculate if the all the values are the given, right? So these all are the 1 mark question. ठीक है, ये सारे 1 mark के question थे जो हम लोग ने last class में discuss कर लिया था, 1 mark के question. So in today's class we are going to start with the question number 11, and it is carrying of the 3 mark each, and the question 11 and 12 is of 3 mark each, right? So let's get started. So the question number 11 is, and it is of 3 mark. Right? So the question is given here, subsidies to the producer should be treated as transfer payment. ठीक है, कह रहा है कि subsidies जो producer को दी जा रही है उसको कैसे treat करना हो चाहिए, transfer payment की तरह treat करना चाहिए. Transfer payment means one sided payment, unilateral transfer. ठीक है, एक साइड से जो हम पेमेंट कर रहे हैं. So defend or refute the given statement with the valid reason. आपको क्या करना है कि इस स्टेटमेंट को क्या करना है, डिफेंड करना है, या तो प्रोटेक्ट करना है, या तो रिफ्यूट करना है. इसको बताना है कि हाँ, या तो बताना है कि हाँ ये सही है, या तो बताना नहीं ये गलत है. तो आपको बताना है कि ये क्या होगा. तो इसमें कह रहा है सब्सिडीज टू द प्रोड्यूसर शुड बी ट्रीटेड एज द ट्रांसफर पेमेंट. सो डिफेंड और रिफ्यूट द गिवन स्टेटमेंट. सो हमें पता है कि जो सब्सिडीज प्रोड्यूसर को दी जा रही है वो क्या है, वो उसको हम लोग ट्रांसफर पेमेंट की तरह ट्रीट नहीं करते हैं. ठीक है,
बिकॉज सब्सिडीज अगर प्रोवाइड की जाती तो जो भी मार्केट वैल्यू है, मार्केट प्राइस है किसी भी कमोडिटी का, किसी भी गुड्स का, वो क्या हो जाता है, डिक्रीज कर जाता है। जैसे देख रहा है, नो सब्सिडीज गिवन टू द प्रोड्यूसर शुड नॉट बी ट्रीटेड एज द ट्रांसफर पेमेंट। उसको ट्रांसफर पेमेंट की तरह ट्रीट नहीं करना चाहिए। सब्सिडीज आर गिवन टू रिड्यूस द मार्केट प्राइस ऑफ द सोशली डिजायरेबल गुड्स। कि जो भी सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है वो जो सोशली सोसाइटी के हम लोग डेवलपमेंट के लिए और सोसाइटी के जो डिजायरेबल गुड्स हैं उन पे दे रहे हैं। जैसे गैस पे प्रोवाइड किया जाता है ना, एलपीजी पे प्रोवाइड किया जाता है सब्सिडीज, कि हाँ उस पे सब्सिडीज मिल रही है। फिर फर्टिलाइजर्स पे, डिफरेंट फर्टिलाइजर्स जो हो रहे हैं, सीड्स हो रहे हैं, ये क्यों हो रहा है कि डिफरेंट प्रोड्यूसर्स को दिया जा रहा है, फार्मर्स को दिया जा रहा है, जैसे वो इनकरेज हों ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए, सो दैट दे कैन बी अफोर्डेड बाय द पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी। जिससे जो भी पुअर सेक्शन है सोसाइटी के, वो भी उसको क्या कर सके, अफोर्ड कर सके। सो ट्रांसफर पेमेंट ऑन द अदर हैंड आर गिवन टू फुलफिल सोशल ऑब्जेक्टिव। जो ट्रांसफर पेमेंट दिया जाता है वो जो भी सोसाइटी के ऑब्जेक्टिव हैं उनको फुलफिल करने के लिए जाता है। एग्जाम्पल ऑफ ट्रांसफर पेमेंट आर ओल्ड एज पेंशन, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस जो मिलते हैं, ये सारे क्या हो गए आपके वन साइडेड पेमेंट होते हैं। ऑल्सो ट्रांसफर पेमेंट आर नॉट टेकिंग इन टू अकाउंट वाइल कंप्यूटिंग द जीडीपी ऑफ द कंट्री। जब जो ट्रांसफर पेमेंट होता है, हमें पता है कि जब हम लोग कंट्री का जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो हम लोग कभी भी ट्रांसफर पेमेंट को इंक्लूड नहीं करते। बट सब्सिडीज क्या होता है, वो हम लोग हमेशा ही इंक्लूड करते हैं। आप याद करिए, जब हम लोग एनआईटी कैलकुलेट करते हैं नेट इनडायरेक्ट टैक्स, तो उसमें इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडीज को लेते हैं। तो बेसिकली जो सब्सिडीज प्रोवाइड कर रहा है वो मार्केट वैल्यू जो भी है सोसाइटी के डिजायरेबल गुड्स की, इनकी प्राइस को वो कम कर देता है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि इसको इंक्लूड ही नहीं करना चाहिए नेशनल इनकम में, ठीक है। इसी में एक क्वेश्चन दे रहा है और में, ठीक है, ये क्वेश्चन था। इसके और में क्वेश्चन है, वो तो एकदम ही सिंपल है। एक्सप्लेन द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम इन टू सेक्टर इकोनॉमी। यू नो वेरी वेल कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम इन टू सेक्टर इकोनॉमी में, ये आपको मैंने कितनी बार क्वेश्चंस दे दिया है, रिवीजन टेस्ट में दिया है, प्री बोर्ड में दिया है। इसमें सबसे पहले आप यही बताओगे, व्हेन वी टॉक अबाउट द इन द टू सेक्टर इकोनॉमी देर आर टू सेक्टर्स। फर्स्ट वन इज हाउस होल्ड सेक्टर। पहला सेक्टर क्या होता है आपको पता है, हाउस होल्ड सेक्टर। एंड सेकेंड वन इज प्रोड्यूसर सेक्टर, जिसको हम लोग फॉर्म भी बोलते हैं ना। बस आपको यहाँ पे क्या करना है, जो हम लोग डायग्राम बनाते हैं ना प्रोड्यूसर सेक्टर का और हाउस होल्ड सेक्टर का, हाउस होल्ड सेक्टर से क्या जा रहा है, फैक्टर सर्विसेज जा रही है। ये इनको क्या प्रोवाइड कर रहा है, फैक्टर पेमेंट प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग लिख दोगे फैक्टर सर्विसेज, फैक्टर पेमेंट। फिर हाउस होल्ड सेक्टर के पास क्या आ रहा है, कंजप्शन के एक्सपेंडिचर के लिए पैसा आ रहा है। फिर ये लोग क्या कर रहे हैं, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज। ये सारा आप लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यही आपको सर्कुलर फ्लो में शो करना है, प्रोड्यूसर सेक्टर और हाउस होल्ड सेक्टर, फैक्टर सर्विसेज, फैक्टर पेमेंट, कंजप्शन पे एक्सपेंडिचर हो रहा है, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, प्रोड्यूसर क्या है, प्रोड्यूसर फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज हाउस होल्ड सेक्टर को प्रोवाइड कर रहा है, देन हाउस होल्ड सेक्टर अपनी कंजप्शन के लिए एक्सपेंडिचर कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, फैक्टर सर्विसेज, फैक्टर सर्विसेज और फैक्टर इनकम देख लेना। तो यहाँ पे फैक्टर सर्विसेज क्या क्या होती है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर। यहाँ पे आप लिखोगे फैक्टर पेमेंट। फैक्टर पेमेंट क्या क्या होते हैं, रेंट, वेजेस, प्रॉफिट, इंटरेस्ट। फिर हाउस होल्ड सेक्टर क्या करता है, प्रोड्यूसर सेक्टर इनको फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज। अब हाउस होल्ड सेक्टर क्या कर रहा है, इस पे कंजप्शन एक्सपेंडिचर कर रहा है। आपको यही डायग्राम बनाना है इस क्वेश्चन में, और इस क्वेश्चन में बनाने के बाद आपको इसको प्रॉपरली ट्रांजेक्शन वन, ट्रांजेक्शन टू, ट्रांजेक्शन थ्री, ट्रांजेक्शन फोर करके एक्सप्लेन कर देना, एंड यू गॉट दी
थ्री मार्क्स। इसमें आपको थ्री मार्क्स कोई काट भी नहीं सकता। अगर फर्स्ट क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया कि सब्सिडीज को क्यों, बट ये याद रखिएगा कि कभी भी सब्सिडीज को हम लोग ट्रांसफर पेमेंट में नहीं लेते, क्योंकि याद करिएगा कि जब हम लोग एनआईटी कैलकुलेट करते हैं तो सब्सिडीज को हम लोग वाइल कैलकुलेटिंग दी जीडीपी वी इंक्लूड दी सब्सिडीज, क्योंकि ये जो मार्केट प्राइस है सोशली डिजायरेबल गुड्स की जो सोसाइटी को क्या करते हैं अपलिफ्ट करते हैं, उन गुड्स की प्राइस को कम कर देता है, जो किसी भी प्रोड्यूसर के लिए क्या है ये एडवांटेज हो रहा है कि उसको क्या है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन को इंक्रीज कर। और उसके ऑप्शन में ये था आप प्रोड्यूसर सेक्टर, हाउस होल्ड सेक्टर, फैक्टर सर्विसेज, फैक्टर पेमेंट, कंजप्शन एक्सपेंडिचर एंड फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, फिर आपको इसी को एक्सप्लेन करना है। ठीक है, खत्म। ये क्वेश्चन नंबर 11 जो कितने का नंबर, कितने मार्क्स का था, 3 मार्क्स का क्वेश्चन था। नेक्स्ट पे हम लोग मूव करते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 12। ये भी आपका कितने का है, 3 मार्क्स का ही है। यस, यू हैव टू कैलकुलेट हियर, दैट इज कैलकुलेट द जीवीए एमपी, ग्रॉस वैल्यू एडेड एट मार्केट प्राइस। ये आपको कैलकुलेट करना है। इस क्वेश्चन में आपको डेप्रिसिएशन दे रहा है, रुपीज इन लाख में दिया हुआ है। ठीक है, डेप्रिसिएशन इज 20, डोमेस्टिक सेल्स 200, चेंज इन स्टॉक 10, एक्सपोर्ट 10, एंड नेक्स्ट वन इज सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स, सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स, दिस वन इज 120। ठीक है, ये आपका क्या हो गया, 120 हो गया। तो ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, जिस क्वेश्चन में आपके पास जीवीएमपी कैलकुलेट करना है, जीवीएमपी मीन जीडीपीएमपी कैलकुलेट करना है, ग्रॉस वैल्यू एडेड एट मार्केट प्राइस, जिसमें डेप्रिसिएशन आपका 20 दे रहा है, डोमेस्टिक सेल इज 200, चेंज इन स्टॉक इज -10, एक्सपोर्ट इज 10, सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स इज 120। सो यू हैव टू कैलकुलेट द जीवीए एमपी, राइट। अब हमें इसमें क्या करना है, क्वेश्चन को कैलकुलेट करेंगे कैसे। सबसे पहले जीवीएमपी दिया है आपके पास, ये क्वेश्चन दिया है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। आपको इसमें क्या करना है, पहले हम लोग क्या निकालते हैं, जीवीएमपी ग्रॉस वैल्यू आउटपुट एट मार्केट प्राइस। इसमें क्या क्या आ जाएगा आपका, डोमेस्टिक सेल्स प्लस एक्सपोर्ट प्लस चेंज इन स्टॉक। डोमेस्टिक सेल कितना दिया हुआ है आपका 200, प्लस एक्सपोर्ट कितना दिया है 10, प्लस चेंज इन स्टॉक दिया -10, तो ये क्या हो जाएगा फिर आपका प्लस माइनस हो जाएगा 10। सो ये क्या हो जाएगा, किसके इक्वल हो गया, रुपीज 200, ये लाख में दिया है तो 200 लाख आपका, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, अगर 210 प्लस करेंगे तो माइनस होके 200 ही आ जाएगा। अब हमारा जीवीएमपी आ गया रुपीज 200 लाख। नेक्स्ट हम क्या कैलकुलेट करेंगे, जीवीएमपी। ठीक है, जीवीएमपी हमको कैलकुलेट करना है। हमें पता है जीवीएमपी कैसे निकलता है, जीवीओएमपी माइनस इंटरमीडिएट कंजप्शन, वही सारे जो गुड्स, फॉर एग्जांपल रॉ मटेरियल्स जो होते हैं, जो हम लोग कोई भी कमोडिटी को प्रोड्यूस करने के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो जीवीओएमपी आपका यहाँ पे कितना दिया है, 200 माइनस इंटरमीडिएट कंजप्शन। देखिए डेप्रिसिएशन से कोई मतलब नहीं है यहाँ पे,
डोमेस्टिक सेल हो गया, चेंज इन स्टॉक हो गया, एक्सपोर्ट हो गया, लास्ट बच रहा है सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स। सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स होने का मतलब है कि वो सारे गुड्स जो कोई भी प्रोड्यूसर वन टाइम यूज कर रहा है। इंटरमीडिएट कंजप्शन, जैसे वो कोई भी कमोडिटी प्रोड्यूस कर रहा है तो फर्दर प्रोडक्शन के लिए वो यूज कर रहा है, जैसे रॉ मटेरियल। तो सिंगल यूज प्रोड्यूसर की वो उसको वन टाइम यूज कर रहा है, दैट मीन्स ये भी आपका क्या हो गया, इंटरमीडिएट कंजप्शन हो गया। तो 200 माइनस 120 आपका जीवीए एट एमपी इज इक्वल टू रुपीज, 200 माइनस 120 इज 80। ये आ गया आपका आंसर। अब बताइए इस क्वेश्चन में ऐसा कोई भी चीज था जो आप लोगों को यहाँ पे कंफ्यूज कर रहा हो या हार्ड लग रहा हो? इससे ज्यादा सिंपल क्वेश्चन आप नहीं देख सकते, और आप इससे हार्ड हार्ड क्वेश्चन प्रीबोर्ड्स में और आरटी में दे चुके हो, ठीक है? तो ये सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, तो जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स मिलेंगे। उन डिफरेंट आइटम्स को आप आइडेंटिफाई करके क्या कर सकते हो, रिकॉग्नाइज कर सकते हो कि हम इस आइटम को इंक्लूड करेंगे या नहीं इंक्लूड करेंगे, ठीक है? ये हो गया आपका। अब हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 पे मूव करते हैं। हाँ, इसका आंसर भी आ गया रुपीज 80 लाख, और ये रुपीज एंड लाख लगाना है सो इम्पोर्टेंट। ओके, ये हो गया। देन वी मूव टू द क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 इज ऑफ is of 4 marks. Right? So question number 13 is so simple. So it is said that the taxation is an effective tool to reduce the inequalities in the income. Justify the given statement with valid reason. कि जो taxation है वो क्या है, एक effective tool है। क्यों? कि inequalities इनकम की रिड्यूस करने के लिए। अब इसको आपको स्टेटमेंट को क्या करना है, वैलिड रीजन के साथ जस्टिफाई करना है, ठीक है? सो कह रहा है रिड्यूसिंग इनइक्वालिटीज अ मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट बजट, स्पेशली इन द डेवलपिंग कंट्री लाइक वेयर लाइक इंडिया वेयर द इनइक्वालिटीज ऑफ द इनकम एंड द वेल्थ इज वेरी हाई, ठीक है? कि जैसे हम लोग देखते हैं कि इंडिया क्या है, इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है। तो इंडिया जैसी कंट्री के लिए हम यहाँ पे जानते हैं कि यहाँ पे इनइक्वालिटीज इनकम की क्या होती है, वो बहुत ज़्यादा होती है। बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी ऑफ इनकम होने का मतलब है कि इनकम क्या है, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर एंड टर्शियरी सेक्टर, दोनों तीनों के सेक्टर्स के लिए इनकम का क्या है, बहुत ज़्यादा डिस्क्रिपेंसीज होता है, डिफरेंस होता है। टर्शियरी सेक्टर की बहुत ज़्यादा इनकम है, वहीं एग्रीकल्चर सेक्टर की नहीं हो रही है। तो इनइक्वालिटी ऑफ इनकम को हमें बेसिकली इंडिया जैसी कंट्री के लिए क्या है कि उसको कंट्रोल करना है इम्पॉर्टेंट टास्क, ओके? सो गवर्नमेंट यूजेस इट्स फाइनेंशियल टूल्स ऑफ द टैक्सेशन एंड द गवर्नमेंट एंड द सब्सिडीज टू एनहांस द इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द इनकम एंड वेल्थ। अब यहाँ पे सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता है, दैट इज गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का ये इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है कि जो भी इनइक्वालिटीज इनकम में हो रही है उसको वो कम कर सकती है। कैसे? उसके पास दो, एक क्या है, दो फिस्कल पॉलिसी है जो उसके पास, एक जो हमने बोलते हैं उसके पास दो वेपन है। वो क्या हो सकता है, पहला उसका हो सकता है टैक्सेशन एंड द सेकेंड वन इज सब्सिडीज, ठीक है? टैक्सेशन एंड दी सब्सिडीज, इसके थ्रू गवर्नमेंट क्या कर सकती है, ये सारे को कंट्रोल कर सकती है। तो इसमें क्या कह रहा है कि इन ऑर्डर टू इंश्योर इक्विटी ऑफ इनकम प्रोग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर इज फॉलोड इन इंडिया। आपको पता है कि टैक्सेशन सिस्टम में इंडिया में क्या है, टैक्स का है, इंडिया में प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम क्या है, ऑलरेडी रेगुलेटेड होता है, प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम का मतलब होता है
when the income of the any person income increases of the any person, tax of the that person taxes also increase. तो इंडिया में हमें पता है कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है, दैट मीन्स कि जिस पर्सन की जितनी ज्यादा इनकम है वो उतना ज्यादा टैक्स को पे कर रहा है. ये हमें पता है कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन सिस्टम होगा, तो जिस पर्सन की क्या है इनकम ज्यादा होगी वो ज्यादा पे करेगा. तो वहां से हम एक टूल की तरह, वहां से हम जो भी इनकम है, वहां से हम जो हाईली इनकम ग्रुप्ड है उनकी हम पैसे को ले सकते हैं. सेकेंड, हम सब्सिडीज को यूज कर सकते हैं. जो लोअर इनकम पीपल है, जो इतना एफिशिएंट नहीं है, उनको हम सब्सिडीज प्रोवाइड कर सकते हैं. जैसे डिफरेंट प्रोड्यूसर्स फार्मर्स क्या कर सकते हैं, जो स्मॉल लेवल पे वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं. जब वो प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे तो उनका भी ग्रोथ क्या होगा, कंटिन्यूसली होता जाएगा. ठीक है, तो ये गवर्नमेंट की दो इम्पॉर्टेंट टूल है जिसके थ्रू गवर्नमेंट जो भी इनइक्वालिटीज इनकम की हो रही है उसको वो कंट्रोल कर सकता है. सो ऑल सो विच इम्पोजेज हाई बर्डन ऑफ द टैक्सेस ऑन द हायर इनकम ग्रुप एंड लेस बर्डन ऑन द लोअर इनकम ग्रुप. और जिसकी इनकम कम होगी टैक्स भी उसको उतना कम पे करना पड़ेगा. सो ऑल्सो दोज हु हैव अर्न बिलो इट्स सब्सटैंशियल लिमिट आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द पेमेंट ऑफ द टैक्सेस. आपको ये भी पता होगा कि जब भी बजट आता है तो एक स्लैब डिसाइड किया जाता है कि 5 लाख से 10 लाख जिसकी इनकम होगी वो 10% देगा, 10 से ज्यादा होगी तो वो, अगर किसी की इनकम क्या है उससे कम होगी तो वो दे ऑल आर दी एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द टैक्स पे, कि वो उनको टैक्स पे करने से वो एग्जेम्प्टेड हो जाते हैं, उनको कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता है. सो द एडिशनल इनकम जनरेटेड फ्रॉम द हायर इनकम ग्रुप इज रीडिस्ट्रीब्यूटेड बाई द गवर्नमेंट. अब जो एडिशनल इनकम गवर्नमेंट को मिल रही है थ्रू द टैक्सेशन, गवर्नमेंट उसको क्या कर सकती है, जो लो इनकम ग्रुप है उनको क्या कर सकती है, रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकती है. कैसे, विद द हेल्प ऑफ दी सब्सिडीज. सब्सिडीज के हेल्प से वो उनको क्या कर सकती है, फंड को प्रोवाइड कर सकती है. ओके, सो टू इंश्योर द ऑब्जेक्टिव ऑफ द वेलफेयर. तो गवर्नमेंट एक तरह से क्या कर रही है, हायर इनकम ग्रुप से पैसे ले रही है और उन्हीं को रीडिस्ट्रीब्यूट क्या कर रही है, लोअर इनकम ग्रुप को. एलपीजी सब्सिडी इज अ गुड एग्जाम्पल ऑफ द रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. आपको पता है कि पहले क्या था, किसी को विलेज एरिया में लोगों के पास गैस नहीं होता था, तो वो लोग जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं काऊ डंग से और डिफरेंट लकड़ियाँ से वो लोग क्या करते थे, खाना बनाते थे. बट अब क्या है, लोगों को सब्सिडी मिल रही है किस पे, एलपीजी पे. ठीक है, एलपीजी आप जो गैस है उस पे मिल रही है, तो सब्सिडी कहाँ से मिल रही है, गवर्नमेंट उनको सब्सिडी कहाँ से दे रही है, गवर्नमेंट सब्सिडीज उनको प्रोग्रेसिव टैक्स को इम्पोज करके दे रही है. ज़्यादा इनकम ले रही है किससे, ज्यादा टैक्स किससे ले रही है, जिसकी इनकम ज्यादा है. अब उस इनकम को वो क्या कर रही है, रीडिस्ट्रीब्यूट किसमें कर दे रही है, आपकी लोअर इनकम ग्रुप. तो टैक्सेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल हो सकता है किसके लिए, फॉर द रिड्यूस द इनइक्वालिटीज ऑफ द इनकम. ठीक है, ये समझ में आ गया आई थिंक. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 14. It is also a 4 mark. So the question is given here that the in the given figure, what does the gap KT represent? A big gap. देखिए ये question दिया हुआ है. Sorry, diagram दिया हुआ है. C plus I, it is 45 degree AD okay, so this point is this K and T. अब इस क्वेश्चन में कह रहा है इन द गिवन फिगर व्हाट डज द गैप KT
रिप्रेजेंट स्टेट एंड टू फिजिकल मेजर्स टू कंट्रोल दी सिचुएशन। इस गैप को पूछ रहा है, ये जो गैप है वो क्या है। एकदम सिंपल क्वेश्चन है, इसके कितने सारे क्वेश्चन आप लोग ऑलरेडी लगा चुके हो एग्जाम में, प्री बोर्ड में। और ये केटी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जब आपका एक्चुअल एडी क्या हो गया है, ज्यादा हो गया है, एक्चुअल रिक्वायर्ड हमारी इस वाले की और एक्चुअल ये हो गया है, एक्चुअल एडी इज मोर देन द रिक्वायर्ड एडी, सो दिस सिचुएशन इज कॉल्ड द इन्फ्लेशनरी गैप। भूलेगा मत, इसको क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशनरी गैप बोलते। तो ये जो था, ये सिचुएशन क्या था, वो आपका इन्फ्लेशनरी गैप का था। टू फिस्कल मेजर्स है इसको कंट्रोल करने के लिए, तो क्या कर सकते हैं, टैक्स को इंक्रीज कर दीजिए, ठीक है, और पब्लिक एक्सपेंडिचर को कम कर दीजिए। टैक्स इंक्रीज होगा तो लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम कम होगी, एक्सपेंडिचर कम होगा तो इनकम जनरेशन कम होगा। ओके, सो इट्स ऑल अबाउट योर टुडेज क्लास। वी विल कंटिन्यू टू सॉल्व दिस पेपर इन द नेक्स्ट क्लास ऑल्सो। थैंक यू।